We are going to be solving miscellaneous exercise 7 today. Part 1 of this exercise, which is on page number 128. There are 6 questions on assignment problems in this, so we will be solving that. I will not be writing down the statements again. Only the working will be shown. Okay, so let's start with the first question. So the first question, we have 4 jobs and 4 people. And we have hours given. The values given here are hours. So we want to minimize the time. Okay. So let's start. What is the first step? Subtract the minimum of each row from the corresponding elements. So here in the first row, the minimum is 7. So this becomes 0. This is 18. This is 19. And this is 3. Okay, next. Now here we have the minimum as 3. So this becomes 9. 24, 0 and 22. Next we have 14. So this is 23, 4, 3 and 0. And next we have 9. 18 minus 9 is 9, 16, 14 and 0. Okay. What is the next step now? We have to subtract the minimum from each column. So first column will remain as it is because there is a 0. So 0, 9, 23, 9. Next, the minimum here is 4. So it is 14, 20, 0 and 12. Next, 2 columns also have 0. So these columns will remain the same only because 0 is the minimum element. When you subtract from 0, it remains the same. Okay, 3, 22. 0 and 0. Fine. Let's start drawing lines now. So the first row has a single 0. So this gets cancelled. Next row has a single 0. So this row gets cancelled. Third row has 2 zeros. We cannot do anything. Fourth row has 1 0. So this column gets cancelled. Next column wise, this has a single 0. So we cancel this row. Okay, now we have 4 lines and we have 4 rows. So our number of lines is equal to number of rows. Therefore, the optimum assignment is reached. Okay, so the sum is over. Now we just have to make boxes. 9, 20, 0, 22, 23, 0, 3, 0, which is cancelled, no dot. 9, 12, 14, 0 with dot. Okay, chalo, now let's write it down. So A is given 1. Okay, next B is given 3, C is given 2 and D is given 4. Now what is A1? We look in the question. That is 7. B3 is 3. Next, C2 is 18. And D4 is 9. We add everything now. So, 7 plus 3, 10. This is 27. So, this becomes 37 hours. So, the minimum time is 37 hours. Okay. Let's do the next question now. So here, we are given the distance, we want to minimize the distance. So again, let's start doing that only. We'll find the minimum in each row first. So the minimum here is 120. So this is 30, 0, 55, 60 and 80. Now next, 110 is the minimum, which is 15, 0, 10, 40 and 55, right? Now next, the minimum is 100. So 30, 0, 45, 60 and 75. Next, the minimum is 40. So 0, 0, 30, 30 and 60. Next, the minimum is 25, 20, 0,
सो फॉर 60 कितना होगा? 35. नेक्स्ट फॉर 70 इट विल बी 45, एंड 95 माइनस 25 इज 70. ओके, नाउ व्हाट डू वी हैव टू डू? वी हैव टू सबट्रैक्ट द मिनिमम ऑफ द कॉलम्स. सो फॉर दैट, फर्स्ट कॉलम देर इज अ जीरो, सेकेंड कॉलम ऑल्सो जीरो ओनली, सो दैट वील राइट एज इट इज. 30, 15, 30, 0, 20, 0, 0, 0, 0, 0. Next, so we have 10 here. So when we subtract, this will come 45, 0, 35, 20, 25. Next, here the minimum is 30. So this is 30, 10, 30, 0, okay, and last is 15. Next, now we have 55, so 80 minus 55 is 25, 0, 20, 5, and for 70 it is 15, right? Okay. Now let's start drawing the lines. So in the first row we have 1, 0. So we can cancel this entire column. Next we have 2 zeros. We cannot cancel anything. We can't do anything here. Here also we can't do anything. And in the last row also we cannot do anything. Okay. Column wise, in the first column we have a single 0. We can cancel the row. We have a single 0 in the third column. We can cancel the row. Okay. Now, have we covered all the zeros? Yes. How many lines have we drawn? Only 3. 3 is not equal to the number of rows. We should have 5 lines. So we'll have to repeat this procedure. First, we will have to subtract the minimum of the non-cancelled element. So what is the minimum non-cancelled element? That is 15. Okay, so let's subtract that. So 30 minus 15, 15. 45 minus 15, 30. 15. And 10. Next, I'll have to leave one line and write because this is cancelled. Okay, so this is 15 and this is 5. Okay, next, idhar kitna hai ye? 20, and this will become 10. Next, 15, 5, 0, and 0. Okay, whatever is cancelled by a single line, we have to keep it as it is. So, 0. 15, 0, 0, 10, 0, 20, 0, 5, okay. Here we have again one single 0, and in the last also we have one 0. Okay, now we have to add it to the intersection. So here and here we will add 15. Clear? Now let's draw lines again. So first row, single 0, cancel the column. Next row, 2 zeros, we cannot do anything. No zeros. 2 zeros, 2 zeros. Now, column wise, single 0, cancel the row. Okay. Now, next, here also we have a single 0, so cancel the row. Here we have a single 0, so cancel the row. We have covered all the zeros now. There are 4 lines and there are 5 rows. So, the sum is not complete. So, now what do we have to do? We have to again repeat the procedure. Find the minimum non-covered element. So, that is in all these, this is 5 is the minimum element. Let us subtract that. So, we have 15 minus 5, which is 10. Next, 0 will remain as it is, 1 only 9. 30 minus 5 is 25. Okay, now next, 15 minus 5 is 10, and 10 minus 5 is 5. Okay, so I've got the first row. Okay, let's move to the second row now. So 15 will remain as it is. This is at the intersection, so you have to add 5, so this becomes 20. This is as it is. 10 and 0. Everything will remain as it is. Okay. Now next. Third row mein 15 minus 5 will become 10.
0 will be as it is. 20 minus 5 is 15, 15 minus 5 is 10, and 5 minus 5 is 0. So we've got the third row now. Okay, now next we have to do the fourth row. So that is 0. First we'll have to add 5 to 15. Yahan pe intersection hai. So this becomes 20, 20, 0, 5. Next, this will remain as it is 5. This will come 5, 10, 0, 0. Okay, so now this is our new column, new matrix. Okay, now again we have to start drawing lines. So first row we have 1, 0, we cancel the corresponding column. Next row we have 2 zeros, then we have 1, 0 again over here. So we cancel this column. Next we have 2 zeros, we have 1, 0, so again we can cancel this column. Now we go column wise. So in the first column there is single 0, so we cancel the row. And then in the third also we have a single 0, so we cancel the row. Number of lines is 1, 2, 3, 4, 5, and the number of rows is also 5. So we have reached our solution. So it is 10, 0, a box, 25, 10, 5, 0, crossed out, 0, box, 5, 0, next, 10, 10, 0, crossed out, 0, box, next, 0, boxed, 15, 20, 10, 20, 0, cross, 20, 5, 15, 10, 0, with a box and 5. Just make sure that you have only 1 0 in each row and each column. Okay. So let's write down our assignment now. So A for 2, B is 3, C is 5, D is 1, and E is 4. We'll write down the distance also now. So A 2, we look in the first matrix, okay? So that is 120. Next, B 3 is also 120. C 4, 5 is 175. D 1 is 40. And E 4 is 70. Let's add this. This is 5. Then we have 7 plus 7, which is 14, plus 4, 18, plus 2, 20, 22. So 2, and now 1, 2, 3, plus 2, which is 525 kilometers is the minimum distance. Okay. We'll do the third question now. So here we are given this data with 5 columns and 4 rows. So we have to add a dummy row, right? And aur ek cheez that yahan pe the thing is given about sales. Okay. So now sales as in what do we want to do? We always want to maximize our sales, not minimize our sales, right? So here we have to first find the maximum element and subtract it from the other elements. और उसके पहले हमको वो जीरो वाला रो भी ऐड करना है, ठीक है? तो पहले काम करते हैं, पहले हम जीरो वाला रो ऐड करते हैं, फिर हम सब्ट्रैक्ट करेंगे. सो ओके, सो हियर वी हैव 11, 16, 18, 15, 15, देन 7, 19, 11, 13, 17, 9, 6, 14, 14, 7, 13, 12, 17, 11, 13, and here we'll have 0, 0, 0, 0, and 0, right? Now what do we have to do? We have to convert this maximizing problem into a minimization problem. So for that we'll subtract everything from the maximum element. So the maximum element is 19. Chalo, to 11, 19 minus 11 is 8. Next, 3, 1, 4, 4, 19 minus 7 is 12, 0, 8, 6, 2, next, 10, 13, 5, 5, then we have 12,
ओके नेक्स्ट सिक्स दिस विल बी सेवन टू एट सिक्स एंड यूर विल बी ऑल 19, 19, 19, 19 and 19. ओके चलो अभी हमारा रेगुलर प्रोसीजर हैज टू स्टार्ट. सो फर्स्ट वी हैव टू सबट्रैक्ट द मिनिमम फ्रॉम ईच रो. सो फर्स्ट रो में मिनिमम इज 1. सो दिस बिकम 7, 2, 0, 3, 3. नेक्स्ट 0 ऑलरेडी है. सो 12, 0, 8, 6, 2. नेक्स्ट 5. सो 5, 8, 0, 0, 7. राइट नाउ नेक्स्ट 2. सो दैट्स 4, 5, 0, 6 एंड 4. एंड लास्ट में व्हाट विल हैपन? एवरीथिंग विल अगेन बिकम 0. राइट कॉलम का एक्चुअली कुछ ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं. वी हैव 0 एंड एवरीथिंग. सो वी हैव टू जस्ट कॉपी दिस डाउन. ओके सो लेट्स कॉपी इट डाउन योर. सो दैट इज 7, 12, 5, 4, 0, 2, 0, 8, 5, 0, 0, 8, 0, 0, 0, 3, 6, 0, 6, 0, 3, 2, 7, 4, 0. Okay. Now, we have to start drawing lines. In the first row there is 1 0, so I cancel the column. Next also there is a single 0, so I cancel the column. We have a single 0 here, so I cancel the column. And finally in the last we have 2, so we can't do anything. We go column wise. There is a single 0, so I cancel the row. Okay, how many lines are there? 1 2 3 4. How many rows are there? 5. So it is not complete. So you have to select the minimum non-cancelled element, which is 2. और उसको सबसे subtract करना है. तो 5, 10, 3, 2. ये 0 ऐसे ही रहेगा क्योंकि वो सिर्फ एक ही line से cancelled है. 2, 0, 8, 5. और ये 2 अभी हम 0 पे add करेंगे तो यहाँ पे 2 हो जाएगा. इधर भी 2 और इधर भी 2. बाकी ये सब सेम ही रहेगा तो इसको लिख लेते हैं. और ये 2 सब्ट्रैक्ट करना है इधर सबसे. तो 1, 0, 5 और 2. बराबर चलो वापस बनाते हैं. अब यहाँ पे 1 0 कैंसिल, 2 0s, 1 0 कैंसिल, 2 0s. इधर 1 0 इन द कॉलम सो रो कट, 1 0 इन द कॉलम सो रो कट. ओके नाउ नेक्स्ट वापस क्या है? 4 लाइन्स है, 5 कॉलम्स है, 5 रोज है. सो यू हैव टू डू इट अगेन. मिनिमम नॉन कैंसल्ड एलिमेंट इज 1, सो सब्ट्रैक्ट. सो 4, 1, ये ऐसे ही रहेगा. 0, 3 और ये 0 हो जाएगा. ये 10, 0 ऐसे ही रहेगा, 1 ऐड हो जाएगा इधर. सो 9 एंड 7, ये 0 ही रहेगा. नेक्स्ट 3 एंड 8 से 1 सब्ट्रैक्ट करना है तो 2, 7. एंड नाउ आई हैव 0, 0 एंड इधर सब्ट्रैक्ट होगा तो 4. नेक्स्ट 1, 4, 0, 6, 1, 0, 2 इधर ऐड होगा. सो 3, 3 एंड 0. लेट्स स्टार्ट ड्राइंग लाइंस अगेन. 2 है यहाँ पे, कुछ नहीं हो सकता. यहाँ 2 है, कुछ नहीं कर सकते. इधर भी 2 है, इधर 1 है का कॉलम कट. इधर 2 है, अगेन लीव इट. इधर कॉलम में 1 है, रो कट. इधर 1 है, रो कट. इधर 1 है, इसका रो कट. और फाइनली इधर भी 1 है, इसका भी रो कट. ओके तो वी हैव 1, 2, 3, 4, 5 लाइन्स. वी हैव 5 रो. सो आर सम इज कम्प्लीट. जहां पे भी डॉट है वहां पे अब बॉक्स बनाना है. 1, 0, 7, 4, 2. 0 पे क्रॉस, 9. ठीक
3, 7, 0, 6, 3 and 0 pay box, 0 cut, 4, 1, 0. Let's write down the assignment. So it is A is 5, B is 2, next C is 4, E तो वैसे भी है नहीं और D is क्या 3. चलो इन सबके कॉस्ट भी लिख देते हैं. A 5 कॉस्ट नहीं सेल्स 15, नेक्स्ट B is 2 19, C is 4 which is 14 एंड फाइनली D is 3 which is 17. इन सबको ऐड करना है अभी. सो 9 प्लस 5 प्लस 4 मतलब ये भी 9, 18 हो गया. 18 प्लस 7 इज 25 है ना. नेक्स्ट 1, 2, 3, 4 एंड 2, 65. सो द सेल्स इज 65 यूनिट्स. दिस इज द मैक्सिमम सेल्स. ओके चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं. अब ओके लेट्स स्टार्ट विद द फोर्थ क्वेश्चन नाउ. सो दिस क्वेश्चन इज हैज डेटा फॉर सेल्स इन टन. सो दिस इज ऑल्सो अ मैक्सिमाइजेशन क्वेश्चन. वी हैव टू डू इट इन द सिमिलर वे ओनली. सो फर्स्ट ऑफ ऑल ऑल्सो देर आर 4 कॉलम्स एंड 5 रोज. सो वी विल हैव टू एड अ डमी कॉलम एंड देन आफ्टर दैट वी विल ऑल्सो हैव टू सब्ट्रैक्ट द मैक्सिमम एलिमेंट फ्रॉम एवरीवेयर. सो लेट्स स्टार्ट डूइंग दैट. ओके सो फर्स्ट आई विल जस्ट एड द डमी कॉलम. सो दैट इज 34, 36, 33, 35, 0. All this is 0 only. Okay. Next 33, 35. Next 31, 33. ओके चलो अभी क्या करना है हमको. मैक्सिमम एलिमेंट सब्ट्रैक्ट करना है हर जगह से. व्हाट इज द मैक्सिमम एलिमेंट हियर? इट इज 39. ओके लेट्स सब्ट्रैक्ट इट फ्रॉम एवरीवेयर. सो 39 माइनस 34 5, 39 माइनस 36 3, 6 4 एंड इधर पूरा ये 39 ही आने वाला है. अभी इधर क्या होगा 6 4 8 6 39 नेक्स्ट 2 0 4 4 39 नेक्स्ट 3 3 5 5 39 एंड नेक्स्ट 4 3 4 एंड दिस इज 6 एंड 39. ओके नाउ लेट्स स्टार्ट डूइंग रो मिनिमम. तो फर्स्ट ऑफ ऑल इसमें फर्स्ट रो में सबसे मिनिमम क्या है 3. सो लेट अस सबट्रैक्ट दैट. तो व्हाट विल बी गेट 2 0 3 1 एंड 36. नेक्स्ट रो में मिनिमम इज 4. सो वी गेट 2 0 4 2 35. नेक्स्ट 0 ही है मिनिमम सो दैट रिमेन्स लाइक दैट ओनली. एंड नेक्स्ट 3 इज द मिनिमम. सो 0 0 2 2 एंड 36. नेक्स्ट 3 इज द मिनिमम. सो 1 0 1 3 36. नाउ वी हैव टू डू द सेम थिंग कॉलम वाइज. सो ओके लेट्स राइट दैट डाउन. फर्स्ट कॉलम में 0 मिनिमम है, सेकेंड कॉलम में भी 0 है, तो इसको ऐसे ही लिख देते हैं पूरा. सो दिस इज 2 2 0 नहीं 2 0 1 देन 5 जीरोज. देन नेक्स्ट 1 इज द मिनिमम. सो दैट इज 2 3 3 1 0. नेक्स्ट अगेन 1 इज द मिनिमम. सो 0 1 3 1 एंड 2 राइट. और इसमें भी मिनिमम क्या है? इसमें मिनिमम 35 है. तो 1 0 आई होप तुम भी लिख रहे हो मेरे साथ सो दैट तुम लोग को भी ये
लिखने में आसानी हो रही. ओके सो 3 1 हम क्या सब्ट्रैक्ट करें, हम 35, ये 3 नहीं होगा, ये 4 है. ओके एंड देन ये भी 1. ओके नाउ दैट वी हैव डन दिस, यू हैव टू स्टार्ट मेकिंग लाइंस, राइट. सो फर्स्ट रो देर आर 2 0, सेकेंड रो देर आर 2 0s, थर्ड रो देर इज 1 0, पुट अ डॉट एंड कैंसिल. नेक्स्ट 1 0, पुट अ डॉट एंड कैंसिल. थर्ड ऑल्सो देर इज 1, पुट अ डॉट एंड कैंसिल. नाउ वी गो टू द कॉलम्स, सो इधर वी हैव टू पुट अ डॉट एंड कैंसिल एंड हियर वी फाइनली पुट अ डॉट एंड कैंसिल. एक टेबल एक्स्ट्रा बन गया है ना, 1 2 3 4 5. सो हो गया हमारा सॉल्व. तो 2 0 2, तो ये हो गया इसके ऊपर 1 2 0 क्रॉस 3 1 0. नेक्स्ट 2 box 3 3 4 0 0 1 1 1 एंड 1 0 box 2 1. ओके नाउ लेट्स स्टार्ट डूइंग द असाइनमेंट. सो दैट इज, दिस इज 1 is S, टी तो वैसे भी आर्बिट्री है तो वो नहीं लिखेंगे तो भी चलेगा. 3 is Q, 4 is P एंड 5 is R. इस सबका कॉस्ट लिख देते हैं, सेल्स लिख देते हैं. 1 is S, 35, Q सेकेंड वाले का तो नहीं, थर्ड वाले का Q है ना, दैट इज 39. नेक्स्ट फोर्थ वाले का P, 36. नेक्स्ट फिफ्थ वाले का R, विच इज 35. ओके अब इसमें क्या सोच सकते हैं, सबको 35 अगर बना दिया तो कितना होगा, 35 प्लस 35 70, तो इधर भी 70 हो जाएगा, लेकिन इधर कितना एक्स्ट्रा है तो 140 हो गया है ना. 70 प्लस 70, इसमें कितना एक्स्ट्रा है, 4, और इधर एक एक्स्ट्रा है, तो इट इज 145 टन्स इज द सेल्स. ठीक है चलो लेट्स डू द नेक्स्ट क्वेश्चन नाउ. नेक्स्ट क्वेश्चन में दिस ओवर हियर इज गिवन अस कॉस्ट. ओके फाइन, बट हियर वी हैव रिस्ट्रिक्टेड असाइनमेंट्स, 5 rows 5 column है, तो ठीक ही है, हमको मिनिमाइजेशन ही करना है और बस डैश के बदले इन्फिनिटी डालना है, तो पहले वो कर लेते हैं. ओके अभी ये सबसे मिनिमम सब्ट्रैक्ट करना है, तो मिनिमम क्या है, 3, तो दिस विल कम 3 3, इन्फिनिटी 0 4. नेक्स्ट 3 इज द मिनिमम, सो 5 2 0 1 2. नेक्स्ट मिनिमम इज 4, सो दिस इज 6 0 2, इन्फिनिटी 0. नेक्स्ट 3, सो 5 0 4 5 0 एंड लास्ट इज 2, सो दिस बिकम्स 5 4 6 8 and 0. ओके नाउ लाइक नेक्स्ट कॉलम वाइज वी हैव टू सब्ट्रैक्ट. द फर्स्ट कॉलम में मिनिमम इज 3, सो दिस इज 0 2 3, क्या था, हाँ 2 and 2. नेक्स्ट इधर तो 0 है ऑलरेडी, सो 3 2 0 0 4. नेक्स्ट 0 है ऑलरेडी, सेम थिंग 0 है, बाकी सब में 0 है तो ऐसे ही कॉपी करना है हमको. ओके लेट्स स्टार्ट ड्राइंग द लाइंस नाउ. तो इधर 2 है, इधर सिंगल है, सो वी कैन कैंसिल दिस कॉलम. नेक्स्ट 2 है, 2 है, इधर एक सिंगल है,
we can cancel this column. Next column में इधर एक है तो इसका रो कैंसिल हो जाएगा. एंड नेक्स्ट इसमें दो है, कुछ नहीं कर सकते हैं. वापस अगर रो वाइज करेंगे तो क्या होगा, तो ये वाला कॉलम कट करेंगे, है ना. तो हमारे पास कितने लाइन्स हो गए, 1 2 3 4, चार लाइन है हमारे पास और हमारे पास रोज कितने हैं, 5. सो वी हैव नॉट रीच्ड आवर सॉल्यूशन. नाउ वी हैव टू फाइंड द मिनिमम एलिमेंट फ्रॉम द नॉन कवर्ड एलिमेंट्स व्हिच इज 1, एंड नाउ वी हैव टू मेक द चेंजेस. सो आई एम राइटिंग दैट हियर. सो दिस इज 0. आई हैव टू एड 1 हियर, सो दैट बिकम्स 4. दिस इज इन्फिनिटी ओनली, दिस इज 0, दिस विल बिकम 5. ओके, दैट्स द फर्स्ट रो. Next, now here I have to subtract 1, this will remain as it is, this will come 0 and this will remain as it is. So this is 1, 2, 0, 0 and 2. Next, इसमें से कुछ नहीं होगा, इधर होगा, तो 2, 0, 2, infinity 0. Okay, चलो. So 2, 0, 2, infinity 0. नेक्स्ट 1 0 4 4 0, एंड नेक्स्ट वी हैव 1 4 6 8, में से 1 सब्ट्रैक्ट करना है, 7 एंड 0. ओके, लेट्स स्टार्ट ड्रॉइंग लाइन्स अगेन. सो हियर वी हैव 2 जीरोज, हियर वी हैव 2 जीरोज, 2 2, फाइनली 1 0 हियर, तो ये कैंसिल. नेक्स्ट कॉलम वाइज इधर 1 0 कैंसिल, इधर सेकेंड कॉलम में 2 0, इसमें 1 0, सो ये कैंसिल. नेक्स्ट ये वाली कॉलम हो गई, इसके आगे सब हो गया. वापस रो वाइज तो इधर वापस क्या होगा, ये रो में 1 0 है तो ये वाला कॉलम कैंसिल. वापस क्या आ रहा है हमें, we are getting 1 2 3 4 lines only. Okay, so what will we have to do, we will have to do it again. तो अभी क्या होगा कि what is the minimum element, 1, so subtract. तो पहले तो ये 0 इधर add हो जाएगा, 1, ये same infinity, 0 इधर add होगा, 6. next इधर हो जाएगा 1 ही रहेगा, इधर 3 हो जाएगा, इधर 0 0, और इधर add होगा तो 3, इधर subtract होगा तो 1 0 1 infinity 0. नेक्स्ट 0 0 3 3 0. नेक्स्ट 0 4 5 6 and 0. लेट्स स्टार्ट ड्रॉइंग लाइन्स अगेन. सो नाउ वी हैव 2 2 2 3 2, नथिंग गेट्स कैंसल्ड, 3 2 1, so this row gets cancelled, again 1, this row gets cancelled, this we have 3, so again we have to do it row wise. इधर 2 है, इधर 3 है, इधर 2 है, ठीक है. अब तुम एक चीज रियलाइज करोगे, चाहे तुम कॉलम वाइज जाओ या रो वाइज जाओ, यू आर स्टक नाउ ओवर, राइट. इफ यू आर स्टक एंड योर जीरोज आर नॉट गेटिंग कवर्ड, मतलब पक्का देर आर मल्टीपल सोल्यूशंस. ओके, सो सी इन मल्टीपल सोल्यूशन क्या करना है, यू स्टार्ट विद एनीथिंग. सपोज तुम डिसाइड करो कि इसके ऊपर मुझे बनाना है बॉक्स, तो क्या होगा, ये वाले पे नहीं डाल सकते अभी क्योंकि इस रो में एक ही होना चाहिए, इसके कॉलम में भी कोई नहीं होना चाहिए, तो इसको कैंसिल कर दो, ठीक है, फर्स्ट स्टेप समझा. उसके बाद नेक्स्ट अभी वापस कोई और जीरो सिलेक्ट करना पड़ेगा, तो अगर यू डिसाइड कि इधर मैं ये वाला जीरो सिलेक्ट कर रही हूं, तो ये कैंसिल हो जाएगा और ये कैंसिल हो जाएगा उसके रो और कॉलम में, एंड देन फाइनली सिर्फ ये एक बचता है. तो अभी हर रो या कॉलम में एक एक है. यू कुड हैव मेड अनदर चॉइस ऑल्सो, इसको भी चूज कर सकते हो. इसको चूज किया तो क्या होगा, ये दोनों कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, फिर ये भी कैंसिल हो जाएगा, तो यही वाला चूज करना पड़ेगा इस रो के लिए, फिर उसके बाद ये कैंसिल हो जाएगा तो ये सिलेक्ट होगा, ठीक है. उस हिसाब से यू हैव टू मेक मल्टीपल चॉइस, कोई एक किया तो भी चलेगा. तो इसके नीचे लिखो this problem has
मल्टीपल असाइनमेंट्स, ठीक है, वन ऑफ देम इज, उसमें से एक क्या हम किसको, सारे डॉट वाले को, ओके, तो इसमें ए इज गिवन 4, बी इज गिवन 3. अच्छा, मैंने एक टेबल कम बनाया यहाँ पे, तुमको ऑल्सो एक और टेबल बनाना चाहिए जिसमें बॉक्स लगाना चाहिए, ठीक है. पिछले सम में एक एक्स्ट्रा टेबल बना दिया था, यहाँ पे एक कम टेबल बनाया मैंने, ठीक है. अभी सी को 2, डी को 5 एंड ई को 1, ठीक है. अभी सब असाइनमेंट लिख दो. ए को 4 कितना है, 3, नेक्स्ट. फिर बी को 3 इज 3, नेक्स्ट. सी को 2 इज 4, नेक्स्ट. डी को 5 इज 3 एंड ई 1 इज 7. सो दिस इज 3 + 3, 6 + 4, 10 एंड 10, सो दिस इज 20. 20 यूनिट्स इज द मिनिमम कॉस्ट. ओके, क्लियर. दिस इज अ मल्टीपल सोल्यूशन वाला दिस थिंग. तो उसमें कैसे पता चलेगा, आप फंसोगे कहीं ना कहीं, कि वो बनाते जाओगे पर आएगा ही नहीं. और एक चीज भी दिखेगा, ये जोड़ी में दिखेंगे जीरोस, ठीक है, तो पता चल जाएगा कि ये मल्टीपल सोल्यूशन वाला है. ओके, लेट्स डू द लास्ट सम नाउ ऑफ पार्ट वन, दैट इज द सिक्स्थ क्वेश्चन. नाउ हियर वी हैव 5 रोज, 5 कॉलम्स. दिस इज गिवन एज नंबर ऑफ डेज. ओके, सो वी वॉन्ट टू मिनिमाइज द नंबर ऑफ डेज. फाइन, अगेन इसमें भी वो रिस्ट्रिक्टेड असाइनमेंट वाला है, तो चलो वहां पे पहले सब जगह पे इन्फिनिटी डालते हैं. तो 6, 4, 5, 7, 8, 7, इन्फिनिटी, 8, 6, 9, 8, 6, 7, 9, 10, 5, 7, इन्फिनिटी, 4, 6, 9, 5, 3, 10, इन्फिनिटी, ठीक है. चलो अब मैं ये लिख नहीं रही हूँ अभी के लिए ये सब, ठीक है, तुम लोग लिख देना इसको. अभी हमको क्या करना है, सबसे मिनिमम वाला सब्ट्रैक्ट करना है. मिनिमम इन फर्स्ट रो इज 4, सो दिस इज 2, 0, 1, 3, 4, नेक्स्ट 6, सो 1, इन्फिनिटी, 2, 0, 3, नेक्स्ट 6, सो दैट इज 2, 0, 1, 3, 4, नेक्स्ट 4, विच इज 1, 3, इन्फिनिटी, 0, 2, एंड नेक्स्ट 3, सो 6, 2, 0, 7, इन्फिनिटी. ओके, लेट्स डू इट कॉलम वाइज नाउ. फर्स्ट कॉलम मिनिमम इज 1, सो दिस बिकम्स 1, 0, 1, 0, 5. ओके, नाउ नेक्स्ट 0 है ऑलरेडी, सो 0, इन्फिनिटी, 0, 3, 2. आई फॉरगॉट टू लीव अ रो ऊपर, ठीक है. नेक्स्ट 0 ही है, सो 1, 2, 1, इन्फिनिटी, 0. नेक्स्ट 0 है ऑलरेडी, सो इट रिमेन्स द सेम. एंड नेक्स्ट वेयर 2 इज द मिनिमम, सो इट इज 2, 1, 2, 0 एंड इन्फिनिटी. ओके, वी हैव डन इट रो वाइज, वी हैव डन इट कॉलम वाइज. लेट्स स्टार्ट ड्रॉइंग द लाइन्स नाउ. सो द फर्स्ट में सिंगल 0 है, उसका कॉलम कट. नेक्स्ट में 2 0 है, इसमें 9 0, इसमें 3 0s, इसमें सिंगल 0, इसका कॉलम कट. नेक्स्ट कॉलम वाइज, फर्स्ट कॉलम में 2 0 है, इधर 2 0 है, इधर सिंगल 0 है, तो उसका रो कट. ओके, एंड फाइनली वापस रो वाइज, इधर 2 0 है, नहीं होगा, वापस कॉलम वाइज जाएंगे तो इसका ऐसे कॉलम कट. कितने लाइन्स है, 1, 2, 3, 4, कितने रोज है, 5. तो अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, हमको मिनिमम एलिमेंट सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा. मिनिमम एलिमेंट इज 1, सो आई एम गोइंग टू डायरेक्टली राइट इट हियर. इट इज 0,
जीरो वन, इधर सब्ट्रैक्ट होगा सो बिकम टू वन. नेक्स्ट जीरो, इन्फिनिटी पे ऐड करना है लेकिन कुछ होगा नहीं, टू पे ऐड करना है तो थ्री जीरो वन. नेक्स्ट जीरो जीरो वन टू वन. नेक्स्ट जीरो, इधर फोर हो जाएगा इन्फिनिटी जीरो जीरो. ओके नेक्स्ट, इधर सब्ट्रैक्ट करना है तो फोर, टू इज एज इट इज, जीरो इज एज इट इज, इधर एक सब्ट्रैक्ट करना है तो सिक्स एंड इन्फिनिटी. फाइन, लेट्स ड्रॉ लाइंस अगेन. नाउ टू जीरोज, टू जीरोज, टू जीरोज, थ्री जीरोज, वन जीरो. तो फाइनली ये एक बस कट होगा. नेक्स्ट, सो मैं फोर जीरोज, टू जीरोज, टू जीरोज, वन जीरो, इसका रो कट होगा. ओके नेक्स्ट, वापस रो वाइज, इधर दो जीरो, दो जीरो, दो जीरो नहीं होगा. वापस कॉलम वाइज, तीन जीरो, दो जीरो, एक जीरो है तो इसका कॉलम वाइज दिख रहे थे तो इसका रो कट. अब तुम ऑब्जर्व करो, ये जोड़ी में आ गए ना ये जीरोज. अब देखो कैसे भी करोगे तो रो वाइज भी नहीं कट हो रहा है, कॉलम वाइज भी कट नहीं हो रहा है. तो इसमें से कोई भी एक चॉइस बना लो. तो अगर ये वाला बनाना है तो ये वाला आएगा क्योंकि ये दोनों को कैंसिल करना पड़ेगा. अगर ये वाला सिलेक्ट करते तो ये वाला आएगा क्योंकि ये दोनों को कैंसिल करना पड़ेगा. कुछ भी चलेगा. ओके, यू कैन सी यू हैव मल्टीपल असाइनमेंट्स, जैसे मैंने पिछले इसमें लिखा था वैसे ही. और अभी जहां पे भी सिलेक्ट कर रहे हो वहां पे डॉट बना दो. टू वन जीरो कैंसिल, ये वाला भी जीरो कैंसिल, ये भी जीरो कैंसिल, और फोर. नेक्स्ट, हर एक रो में और हर एक कॉलम में एक ही जीरो होना चाहिए, उससे ज्यादा नहीं तो रॉन्ग है कुछ तो. ठीक है, जीरो जीरो पे बॉक्स, टू जीरो कैंसिल, सिक्स वन वन, जीरो पे बॉक्स एंड इन्फिनिटी. ओके, लेट्स राइट डाउन द असाइनमेंट. सो ई वन गोज टू वन, सो यू कैन राइट. ओके, मल्टीपल असाइनमेंट्स आर पॉसिबल. ई टू गोज टू फोर. नेक्स्ट ई थ्री गोज टू बी, सो सेकेंड, सॉरी, ई फोर विल गो टू लास्ट, फिफ्थ, एंड ई फाइव गोज टू थर्ड. लेट्स राइट डाउन द डेज नाउ एवरी. सो ऑन राइटिंग डाउन द डेज, सो दिस इज सिक्स, ई टू इज फोर सो विच इज ऑल्सो सिक्स, ई थ्री इज टू विच इज ऑल्सो सिक्स, नेक्स्ट ई फोर इज फाइव विच इज सिक्स, एंड ई फाइव इज थ्री विच इज थ्री. ये कितना हुआ, वन टू थ्री फोर, सिक्स फोर आर ट्वेंटी फोर प्लस थ्री विच इज ट्वेंटी सेवन डेज. ओके, सो द मिनिमम नंबर ऑफ डेज इज 27 डेज, एंड विद दिस वी हैव सॉल्व पार्ट वन ऑफ द मिसलेनियस.